Subscribe to my YouTube channel and press the bell icon to get my new videos notification। आप सबका स्वागत है मेरी नई वीडियो में। और आज आपके साथ मैं शेयर करने वाली हूँ कफ राहत आयुर्वेदिक कफ सिरप विद हनी एंड तुलसी। इसका रिव्यू देने वाली हूँ मैं आपको। विंटर चल रहे हैं, अभी ख़त्म नहीं हुए हैं तो उसके लिए अगर आपका गला ख़राब है, आपको खांसी है, कोल्ड से रिलेटेड कोई भी बीमारी है, गले में खराश है, तो आप कफ सिर्फ ये वाला यूज़ कीजिए। ये वीडियो स्पॉन्सर्ड नहीं है। रूपमंत्र ने अपनी नई प्रोडक्ट्स जो लॉन्च की है, मैं एक एक करके अपने चैनल पे रिव्यू कर रही हूँ, तो आप वो वीडियोस ज़रूर देखें। इस प्रोडक्ट का जो प्राइस है वो है 93 रुपीज़। उसमें आपको 100 ml क्वांटिटी मिल रही है। इसकी जो शेल्फ़ लाइफ है 2018 से लेके 21 तक आप इसे रख सकते हो, ये ख़राब नहीं होगी। तो 93 रुपीज़ में आपके 2-3 साल की विंटर्स आराम से निकल जाएगी बिना किसी बीमारी के। और इसके जो मैं इंग्रेडिएंट्स हैं वो आपको बता देती हूँ क्या क्या है। ये प्रोडक्ट बिल्कुल ही पूरी आयुर्वेदिक है, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, कोई इसमें केमिकल नहीं है, तो आपको टेंशन लेने वाली कोई भी बात नहीं है। इसके अंदर है यष्टि मधु, तुलसी, कंठकारी, बनफसा, वासा, पिपली, कुलांजन, तलीसपत्रा, शुंठी, शटी, सतपुदीना, शहद, चीनी। ये इसके इंग्रेडिएंट्स हैं। और ये आपको क्या क्या बेनिफिट्स देती है मैं वो बता देती हूँ आपको। ये आपको जो जितने भी सूखी खांसी होती है ना, वो आपकी दूर रखेगी। ये आपको जो कोल्ड से रिलेटेड बीमारियाँ होती है, गले में खराश या थोड़ी बात नहीं कर पाते या गला बार बार बैठ जाता है, विंटर्स में स्पेशली ब्लॉक नोज़ हो जाता है, और ये जो बीमारियाँ विंटर्स की होती है ये उन सबको दूर रखेगा। आप देख सकते हैं इसका कलर इस तरह का है, थोड़ा हनी के जैसा इसका कलर है। और मैं अब आपको बताती हूँ इसके बेनिफिट्स और बाकी बातें। ये मैंने जैसे कि आपको बताया कि जो सूखी खांसी होती है उसमें ये काफ़ी बेनिफिशियल है। तुलसी है इसके अंदर, मुलेठी है, हनी है, बनापशा है, पिपली है। ये सारे इंग्रेडिएंट्स क्या होते हैं, हम लोग अपनी चाय बनाते हैं, मसाला चाय, मोस्टली आपने देखा होगा तुलसी, लौंग, इलायची ये सब डालते हैं ना, तो बस वही इंग्रेडिएंट्स है ये इस मेडिसिन के अंदर। आप इसे यूज़ करेंगे तो विंटर से रिलेटेड जो भी ये इश्यूज़ हैं वो आपसे दूर रहेंगे। क्योंकि कई बार क्या होता है, ये एक्चुअली और जितने भी एज ग्रुप के लोग हैं, छोटे बच्चे से लेके बड़े बुज़ुर्ग तक कोई भी ले सकता है। लेकिन अब आप 24 घंटे चाय नहीं पी सकते हो, बच्चे चाय नहीं पीते हैं और किसी को अच्छा ही नहीं लगता उसमें, तो आप ये मेडिसिन यूज़ करिए। आपको इसका कैसे डोज लेना है वो मैं बता देती हूँ। 6 साल तक के जो बच्चे हैं वो ½ टीस्पून लें 3 बार एक दिन में। वैसे आप जब ये प्रोडक्ट खरीदेंगे तो ये पैकेजिंग में ऑलरेडी लिखा हुआ है, फिर भी मैं आपको बता रही हूँ। 6 से 12 साल के बच्चे जो होते हैं 1 टीस्पून फुल लेंगे 3 बार दिन में। 12 साल से जो ऊपर के बच्चे हैं वो 3 टाइम्स अ डे लेंगे 2 चम्मच। तो तुलसी और हनी है तो इसका टेस्ट को कड़वा नहीं है ये बिल्कुल भी। इसका टेस्ट इस वजह से काफ़ी अच्छा है, मीठा भी नहीं है बट मीडियम है, थोड़ा सा मीठा बोल सकते हो बट ठीक ठाक है इसका। और जब ये गले में जाती है तो एकदम ठंडक पड़ जाती है। जैसे आपने गले की खराश के लिए टैबलेट्स तो खाई होंगी ना, टॉफ़ी आती है जो कैंडी, एक ठंडक सी पड़ती है ना, एग्जैक्टली वैसा इसका टेस्ट है। तो और मेरे अगर आप मेरी वीडियोस देखते आ रहे हो तो काफ़ी दिनों से मेरा भी गला ख़राब हो रखा है, तो मैंने भी इसे ट्राई किया है 1-2 बार और मेरा गला थोड़ा ठीक हो रहा है। अभी थोड़ा सा ख़राब है क्योंकि मैंने इसे एक ही बार ट्राई किया। मेरे घर में एक बुज़ुर्ग भी है, मैंने उनको भी ये ट्राई करवाया 3 बार मैंने उनको दे दिया है, उनको काफ़ी रिलीफ़ मिला है इस चीज़ से। और तो ऐसा कोई टेंशन की बात नहीं है कि आपको किसी से साइड इफ़ेक्ट हो इसमें कि आप यूज़ करें ना करें, तो आप इसे ईज़िली यूज़ कर सकते हो। 93 रुपीज़ में आपको अच्छी चीज़ मिल रही है। जो अभी आप स्क्रीन पे देख रहे हो फ़ोटोज़ जो अभी आई थी, ये सारी वीडियोस मेरे चैनल पे हैं, तो आप मेरे चैनल पे जाएं अगर आप इंटरेस्टेड है तो, और ये वीडियोस ज़रूर देखें। और ये प्रोडक्ट आप ऑनलाइन परचेज़ कर सकते हो, मंगवाइए इसको, और आप जितनी भी बीमारियाँ हैं कोल्ड से रिलेटेड उनसे दूर रहिए। और मुझे बताइएगा आपको ये वीडियो कैसी लगी। इसे लाइक और शेयर जरूर करें वीडियो को, ताकि औरों को भी हेल्प मिल सके। और बाकी आप ऊपर लाइन्स आ रही है उन पे क्लिक करके भी मेरी वीडियोस देख सकते हो। इस प्रोडक्ट का जो नाम है वो है डॉक्टर जुनेजस कफ राहत। और
एक्चुअली रूपमंता की बहुत सारी प्रोडक्ट्स अभी आई है, मैं सारी रिव्यू कर रही हूँ। बहुत अच्छे प्रोडक्ट्स आई है रूपमंता की इस बार, तो मैंने सारी यूज़ की। इस जो मेडिसिन की सबसे बेस्ट बात है ना, वो ये है कि ये कड़वी नहीं है। सब लोग इसी चीज़ से डरते हैं कि कहीं कड़वी ना हो, तो ये कड़वी नहीं है। ये एक आयुर्वेदिक मेडिसिन टाइप की है, तो एक्सपेक्ट यही रहता है बंदों को कि कहीं कड़वी ना हो, तो कड़वी नहीं है ये। इसका टेस्ट बहुत अच्छा है, अंदर जाते ठंडक मिलती है, और जो कि 4-5 मिनट के बाद ठीक हो जाता है। तो आप इसे ट्राई करें और मुझे बताएं कि आपको ये कैसी लगी। और मेरी वीडियो को देखने के लिए थैंक यू सो मच। मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करें @heartfulness_om। वहाँ पे मैं बहुत अच्छी अच्छी फ़ोटोज़ डालती हूँ अपने ट्रैवल से रिलेटेड, अपनी रेगुलर लाइफ से रिलेटेड और मोटिवेशन से रिलेटेड। तो आप मेरी वो वीडियो फ़ोटोज़ देखना चाहते हैं तो वहाँ फॉलो करें। बाकी कमेंट करके बताएं आपको ये वीडियो कैसी लगी, और मैं आपको नई वीडियो में जल्दी ही मिलूँगी। और या दिस वीडियो इज़ नॉट स्पॉन्सर, ये वीडियो स्पॉन्सर नहीं है, मैं आपको अपना जनरल रिव्यू दे रही हूँ। रूपमंता ने जस्ट मुझे कुछ प्रोडक्ट्स भेजी है न्यूली लॉन्च्ड, तो वो मैं रिव्यू कर रही हूँ। तो नई वीडियो में जल्दी मिलती हूँ। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, टेक केयर।